Hi guys, welcome back to our College Duniya YouTube channel. And today we have with us Kushal Ghosh, who achieved All India rank 280 in GATE 2024 exam for Computer Science. So let's meet. Hi Kushal, how are you? Hi Shil, I am fine. How are you? I'm also doing great. Okay, so I have given a brief introduction about yourself. So I would like to introduce yourself. So I'm Kushal Ghosh and currently I am in my final year of Information Technology. I am from Jalpaiguri Government Engineering College and I got 280 rank in GATE 2024. Okay, great, great. So you are in your third year of BTech, right? Yeah, when I appear in my third year for the first time in GATE and currently I am in fourth year, my semester has been done. Yeah, currently you must be in your final year. You are in your seventh semester, mein honge abhi, right? Yeah. Great. It's very inspirational that you achieved All India rank 280 in your third year itself. So you have now secured your future and I hope that you will also gain a single digit rank in GATE 2025 also. Okay, so aapka engineering ka BTech ka branch kaun sa hai? Mera branch hai Information Technology. Information Technology. That's why you appeared for Computer Science. Great. So let's discuss about your preparation. So like when did you start for preparing for GATE? Actually, I started in the start of third year. In the start of my third year, like June, July month. Like in this time, in the previous year, I started for first time. And there is no plan for starting GATE preparation. Ye sab kuch nahi tha, jo GATE din ra, ye sab nahi tha. So, main competitive programming karta tha aur main web development, app development, ye sab karta tha. Lekin koi GATE dunga, ye sab plan nahi tha. But when I like, recession periods were going on. So that much company was not coming in our college as a tier 3 college. So I and my one of my friend with in my room decided to learn the basic computer science subjects like computer operating system, computer network, DBMS. So we started GATE preparation. It will be easy to learn the computer science basics, and also you can give GATE. So we started there with this thinking, and eventually we prepared all the syllabus, completed all the syllabus, prepared well, and did mock test and the rank. Yeah. Right. Okay. So you started back in July or August in 2023, and you almost dedicated 5 to 6 months and got All India rank 280. So happy for you and many, many congratulations to you. Thanks. Okay, great. So, abhi aapne jaise GATE de diya, aapki rank achhi aayi hai, to abhi aapke aage kya plans hai? Matlab, aap agle saal ke liye to prepare kar hi rahe honge, but aapka aage kya hai? Higher studies mein jana hai ya aap placement ke liye bhi prepare kar rahe ho? Kya plans hai aapke? Actually, abhi mera plan hai like being a good rank in 2025. Plan hai and after that, I am thinking of doing M.Tech from a good prestigious IIT or any prestigious college. And with learning, I said that I used to do computer programming. So I also learn the DSA basics and to advance all the things and also some sort of development and the system part. So it's the basic plan of mine. Great. So now let's start with your preparation strategy. So for our audience, aap thoda bata do ki GATE computer science mein kaun kaun se subjects hote hain aur aapne kaise kaise unke liye strategy follow kari, kya kya aapne kiya? Actually, I want to start from something like before when I was in 11-12, I prepared for JEE main, JEE advanced. Okay. And from 11, the preparation till 11 it was good. Preparation not good enough. But in 12, when the lockdown was occurred, so then kuch problem hua. Like mera ghar village ka, so ana pada ya par internet utna nahi tha, to online class nahi attend kar paata. So hua kya? Jo 11 ka jo preparation tha, wo acha tha, lekin 12 ka preparation utna acha nahi gaya. तो इसलिए जेई मेन में भी इतना अच्छा रैंक नहीं है, जेई एडवांस ओनली क्वालिफाई हुआ तो इतना अच्छा रैंक नहीं था जो आईआईटी दिला दे. तो एक आईआईटी जाने का तो ड्रीम तो था ही, लेकिन वो नहीं हो पाया. डब्ल्यूबीजे में
लगभग अच्छा रैंक था, इसलिए मेरा जो मैं जलपाईगुड़ी गवर्नमेंट इंजीनियरिंग कॉलेज में हूँ वो WBGT के से ही मिला मेरे को. तो उसमें IIT में एनरोल हुआ. बट आफ्टर लाइक आई वॉज प्लान फॉर ड्रॉप वन ईयर विथ डूइंग लाइक बीटेक इन फर्स्ट ईयर. बट आफ्टर एनरोल आफ्टर स्टार्टिंग क्लास और आफ्टर स्टार्टिंग द करिकुलम जस्ट आई इंट्रोड्यूस टू द कॉम्पिटिटिव प्रोग्रामिंग. And it's I basically for the first 2-1-2 contest I like it. The problem solving approach, the logic building, the analytic critical thinking, this ये अच्छा लगने लगा. तो मैं क्या करा, जो contest दिल्ली होता था वो देने लगा, वो interest बढ़ने गया. तो वो जो गेट का जो IIT का किरा था, जो गेट का जो एक IIT जाकर ड्रीम था वो चला गया था. वो नहीं था, मेरे को एक अच्छा जॉब चाहिए. तो उसके लिए मेरे को DSA प्रिपेयर करना पड़ेगा, मेरे को डेवलपमेंट करना पड़ेगा, जो भी हो वो करना पड़ेगा. तो IIT का कोई बात नहीं था. लेकिन जो बोला मैं थर्ड ईयर पे जब आया तो उसमें जो मेरे को लाइक जॉब कोने कंपनी नहीं आया था, कोई कुछ कंपनी नहीं आ रहा था. तो उसलिए तो मेरे को लगा जो मेरे को कुछ अलग करना चाहिए जिसमें मेरे को एक सिक्योरिटी दिला दे. तो मैं एक लाइक गेट एक सिक्योरिटी की तरह था मेरे लिए. तो मैं एक प्रिपरेशन कर रहा हूँ, थर्ड ईयर में निकल जाएगा तो अच्छा होगा, मैं फोर्थ ईयर बड़े आराम से प्लेसमेंट के लिए ही हो और नेक्स्ट ईयर गेट के लिए ही हो, मैं आराम से प्रिपरेशन कर पाऊंगा जो भी है. थर्ड ईयर में अच्छा रैंक नहीं भी आएगा तो मेरा एक्सपीरियंस वन ईयर रहेगा जो मैं फोर्थ ईयर में यूज कर पाऊंगा. तो इसलिए बट एक प्रॉब्लम आई फर्स्ट इन इनिशियल स्टेज, मेरे को जो पढ़ने का आदत होता है ना, जो गेट में जो होता है, जो एक सिलेबस कंप्लीट करना पड़ता है, लेक्चर देखना पड़ता है, प्रैक्टिस करना पड़ता है, ये सब आदत चला गया था. तो कंप्यूटर प्रोग्रामिंग और डेवलपमेंट करते करते ये सब आदत नहीं था. तो मेरे को उस टाइम दिक्कत आया था जो डेली पढ़ने का, जो 6-7 घंटा 8 घंटा देना पड़ता है, कंटिन्यूसली बुक पढ़ना पड़ता है या नोट पे नोट लिखना पड़ता है, तो ये सब आदत नहीं था. तो इसलिए at first I choose my favorite subjects like I can like understand the mathematics, I can understand the aptitude like type aptitude mere ko aata tha. To aptitude mein gap ke liye alag se kuch nahi prepare kiya, to aptitude mere ko aata tha. To confidence the aptitude wo part mere ko ho jayega, wo mere ko some sort of practice karna padega wo ho jayega. To usme koi dikkat nahi tha. Mathematics mein main confident tha, jo main syllabus cover karunga to main kar paunga. To mathematics se maine start kiya at first. एंड मैथमेटिक्स का 2% होता है, CSE में एक डिस्क्रीट मैथमेटिक्स होता है जो CSE के लिए होता है, एंड एक होता है इंजीनियरिंग मैथमेटिक्स जो सबके लिए होता है. तो वो दो सब्जेक्ट होने के बाद थोड़ा कॉन्फिडेंस आया और आदत भी आ गया, जो पढ़ने का आदत होता है वो भी आ गया. एंड इन द पीरियड ऑफ लाइक व्हेन द थर्ड ईयर स्टार्ट, बिफोर दैट सम 1 month वैकेशन वर देयर, समर वैकेशन वर देयर, देन आई स्टार्टेड DBMS फॉर लाइक नॉट फॉर गेट. आई स्टार्टेड DBMS बट आई फॉलोइंग द गेट लेक्चर फॉर माई सेमिस्टर एग्जाम ओनली. सो गेट का जो DBMS का पार्ट मैंने पढ़ा था तो उसमें से भी कुछ DBMS 1-2 चैप्टर मेरा कंप्लीट था, लाइक आई नो द कॉन्सेप्ट. सो आफ्टर दैट आई कवर DBMS फुल, लाइक वो आधा हुआ था तो कंप्लीट कर लिया. तो आफ्टर 1 month स्टार्टिंग ऑफ माई 1 month लाइक मेरा 2-3 सब्जेक्ट कंप्लीट हो गया था. तो आफ्टर दैट मेरा वो जो पढ़ने का आदत हो वो आ गया था. तो उसके बाद एक एक करके सब्जेक्ट जो POC वगैरह है, तो उसके बाद जो कंप्यूटर ऑर्गेनाइजेशन आर्किटेक्चर डिजिटल जो पहले डिजिटल, तब उसके बाद कंप्यूटर ऑपरेटिंग सिस्टम, एंड जो मैंने बोला कंप्यूटर प्रोग्रामिंग करता था तो DSO मेरे को आता था, उसमें भी कॉन्फिडेंस था जो मेरा हो जाएगा. सी प्रोग्रामिंग डाटा स्ट्रक्चर एंड एल्गोरिदम वो प्रोसेस मेरा हो जाएगा. तो वो जस्ट 1 month में मैं कंप्लीट कर लिया वो जो पोर्शन, वो फर्स्ट पोर्शन था तो वो कंप्लीट कर लिया. उसके बाद मैंने कंप्यूटर नेटवर्क एंड जो कंप्यूटर ऑपरेटिंग सिस्टम वो लास्ट में किया, एंड कंपाइलर डिजाइन का जो शॉर्ट सिलेबस है वो मैंने लास्ट 1-2 महीने में किया. तो आफ्टर दैट वो जो होता है ना, जो टेस्ट सीरीज वगैरह, जो सब्जेक्ट वाइज टेस्ट सीरीज, जो टॉपिक वाइज टेस्ट सीरीज, वो सब देने लगा. वो प्रिपरेशन साथ ही दिया था कुछ, और कुछ प्रिपरेशन कंप्लीट होने के बाद कुछ फुल रेंट स्टेज दिया, उसमें धीरे धीरे मार्क्स इंक्रीज होने लगा. सो आफ्टर दैट विद गुड कॉन्फिडेंट आई गो टू विद लाइक विदाउट एनी टेंशन आई गो टू द सेंटर एंड टेस्ट हो गया. ग्रेट आपने वैसे बिना बोले ही सब कुछ मुझे बता दिया है. मॉक टेस्ट सीरीज, यू आर अ वेरी गुड स्पीकर आई मस्ट से. सो
आपने जैसे आप आईटी बैकग्राउंड से हो, आईटी आपकी ब्रांच है और आपने कंप्यूटर साइंस में दिया, तो डीबीएमएस कंप्यूटर नेटवर्क्स मोस्टली तो वैसे आपके कॉलेज के कोर्सेज में भी होंगे, और जैसे कुछ है मान लो कंप्यूटर आर्किटेक्चर और डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स, ये थोड़े से इलेक्ट्रॉनिक्स साइड हो गए, तो ऐसे बहुत सारे स्टूडेंट्स होते हैं जो बोलते हैं कि हम लोग कॉलेज के जो कोर्सेज है और गेट की प्रिपरेशन है साथ में बैलेंस कैसे करें, तो आप कोई टिप या एडवाइस देना चाहोगे उनको? देखिए मैंने तो सिक्स मंथ प्रिपेयर किया, तो मेरा उसमें उस बीच में जो सब्जेक्ट था ऑपरेटिंग सिस्टम था, डीबीएमएस था, ये सब सब्जेक्ट था मेरा कॉलेज सिक्स मंथ्स में वो सेमेस्टर में, और उसके पहले आर्किटेक्चर ऑर्गेनाइजेशन डिजिटल ये सब हो गया था, टीओसी ये सब हो गया था, तो सो टीओसी मैं जब सेमेस्टर में किया था वो भी कॉन्फिडेंट था, बट आर्किटेक्चर में उतना कॉन्फिडेंट नहीं था सेमेस्टर के बाद, तो कुछ सब्जेक्ट होगा हो गए जो जो ऑलरेडी कॉन्फिडेंट हो तुम, जो अच्छे से सेमेस्टर के लिए पढ़ा तो तुम कॉन्फिडेंट होंगे जो ये सब्जेक्ट मेरे को आता है कंसेप्चुअली मैं क्लियर हूँ, तो उस सब्जेक्ट में कोई दिक्कत नहीं होगा, और कुछ सब्जेक्ट ये भी हो सकता है जो सब्जेक्ट मेरे को क्लियर नहीं है जो सेमेस्टर के लिए पढ़ना होता है, कुछ क्वेश्चन प्रैक्टिस कर लिया उसके बाद सेमेस्टर में चेंज लिख दिया, तो उस सब्जेक्ट के लिए तुमको कोई टाइम देना पड़ेगा, कुछ प्रिपेयर करना पड़ेगा उसके लिए, डेली नोट बनाना पड़ेगा, रिवाइज करना पड़ेगा, एक एक वीडियो और एक बुक से नहीं होगा तो दूसरे वीडियो दूसरे बुक देखना पड़ेगा कॉन्सेप्ट क्लियर करने के लिए। अच्छा, तो आपका प्रिपरेशन मोड क्या था, मतलब आपने कोचिंग लिया था, ऑनलाइन आपने प्रिपेयर किया, यूट्यूब से किया या बुक्स से किया? एक्चुअली मैंने कोई कोर्स नहीं खरीदा था, आई ओनली प्रिपेयर्ड फ्रॉम यूट्यूब, लाइक जो यूट्यूब में फ्री वीडियो रहता है, सो उस वीडियो सोर्स से, कोई मैं कोई एक पर्टिकुलर चैनल नहीं है, कुछ में कुछ ज्यादा कुछ में कम, और दो तीन चैनल मिलाकर। ओके ओके ग्रेट, सो आपने यूट्यूब से ही प्रिपेयर करा था। हाँ, तो बहुत सारे लोगों को ये भी होता है जो जैसे बहुत लोग YouTube से प्रिपेयर करने का स्टार्ट करते हैं, मान लो आपने एक चैनल स्टार्ट करा फॉलो करने के लिए, उसके बाद फिर दूसरे चैनल ने भी कुछ सेम टॉपिक पे वीडियो डाल दी तो उस पे चले जाते हैं, मतलब फोमो टाइप हो जाता है ना कि हम लोग कुछ मिस तो नहीं कर रहे हैं, तो लाइक After that, I learned all the things from that channel. Making the note and revising the note, I always give a test, like a topic-wise test or subject-wise test. After giving test, if some topic I realize if this topic is not that good, this topic there may be some void or there certain some mistake misconception are there from my side. So I for this topic only I refer another video. Okay. So I think it's it will be the good strategy that not for all video, only if you if you thinking that this topic is not good, if this topic if did not get any confidence in this topic, then you can refer another video. Okay. तो आपको लगता है if some teacher or YouTube channel is not explaining a topic well, then you can move to another channel for that particular topic only. Yeah, always. ओके राइट ठीक है, तो आपने जैसे अभी रिवीजन स्ट्रेटजी के बारे में आप डिस्कस किया था, तो आप बताओगे थोड़ा कि आप मतलब कैसे बेटर रिवीजन करते थे और कैसे हमारे व्यूअर्स भी और मोर इफेक्टिव रिवीजन प्लान कर सकते हैं? ओके, सो फॉर गेट सीएससी आई विल थिंक दैट द सिलेबस वाज नॉट दैट मच लाइक कंपेयर टू अनदर स्ट्रीम, so you can like I always do that like complete a topic, complete one or two topic or three topic. After that, I like just revise a note, not the whole video, not the whole chapter. Just like I make a full note for the chapter, and like three to four topics after completing three to four topics for a 1 hour or 2 hour, I just revise the note. After revising a note, I just go to a test. After giving a test, if the test marks is good and I doing it very confidently, then this test chapter is very good for me. But if there is some lacking, like say I have some misconception, did not complete the whole chapter in time, or there is some silly mistake are there, then I will refer the video again, or if there are misconception, then I will refer the same video again or another video again. If there the concept is not clear there, then I will refer to another video again. So in this strategy, if a subject is complete, all the subject is complete,
after one or two subject, then again I revise all the subject for 1 day or 2 day, all the subject. So it's like a cyclic process. Like in one, all the subject I covered, then I revise for the whole time. I did not do not believe in that. I believe in the cyclic process. After two or three subject, then you cover all the portion you read before. So I think this will be very good. राइट राइट, वेरी वेल सेड. इट्स अ साइक्लिक प्रोसेस. आप जो पढ़ोगे, आप थोड़े दिन बाद, तो आप कितना भी अच्छे से पढ़ाओ, थोड़े दिन बाद आप भूल जाओगे. तो आपको क्या लगता है, आपको रिवाइज बार बार करना ही पड़ेगा. सो इट्स बेटर टू मेक यू नो गुड शॉर्ट नोट्स एंड रिवाइज देम रादर देन वॉचिंग द कम्प्लीट वीडियो और द रीडिंग द कम्प्लीट बुक अगेन. ग्रेट एडवाइस. ओके, सो आपने मॉक टेस्ट के बारे में डिस्कस किया, तो आप मॉक टेस्ट के बारे में थोड़ा डिटेल में बता सकते हो? जैसे आपने पहले क्या स्टार्ट किया, लाइक सब्जेक्ट वाइज किया या टॉपिक वाइज किया, या फिर आपने डायरेक्ट फुल मॉक टेस्ट दिया? मैं जो मॉक टेस्ट खरीदा था, तो वो एक कोचिंग सेंटर का था, तो उस वो मैंने खरीदा था मॉक टेस्ट, तो उसमें टॉपिक वाइज भी था और वो जो सब्जेक्ट वाइज भी था, और वो सब मल्टीपल सब्जेक्ट वाइज भी था और फुल लेंथ मॉक टेस्ट भी था. तो एट फर्स्ट वो टॉपिक वाइज मॉक टेस्ट देता था, सब्जेक्ट का टॉपिक वाइज मॉक टेस्ट देता था. तो मैं जो खुला जो एक सब्जेक्ट एक चैप्टर कंप्लीट करता था, उसका जो फुल नोट मेक करने के बाद, उसका जो फुल नोट मेक करने मैं टेस्ट देता था. तो टेस्ट देने के बाद मेरे को एक कॉन्फिडेंस आता था, कभी नहीं भी आता था. तो उसके बाद मैंने जो और एक बार मैं रिवाइज किया, जो जब मेरा उतना अच्छा नहीं जाता था टेस्ट, उस चैप्टर का जो पीआई था वो सॉल्व करता था. उसके उस वो पढ़ते करते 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 लाइक आफ्टर नवंबर देयर वाज लाइक आई कंप्लीटेड 7 to 8 subjects. सो एप्टीट्यूड मैंने नहीं किया, सो 10 सब्जेक्ट्स आर देयर फॉर मी. तो 7 टू 8 सब्जेक्ट्स आई कंप्लीटेड लाइक इन नवंबर. तो आफ्टर नवंबर देयर वाज लाइक कंप्यूटर नेटवर्क मेरा कंप्लीट नहीं हुआ था, एंड कंपाइलर डिजाइन मेरा कंप्लीट नहीं हुआ था, और कुछ टॉपिक्स मेरा उतना अच्छा नहीं था. तो आफ्टर विदाउट कंप्लीटिंग दिस सब्जेक्ट आई स्टार्टेड टू गिविंग फुल लेंथ मॉक टेस्ट. तो फर्स्ट मेरा फुल लेंथ मॉक टेस्ट पे लाइक 29 to 30 मार्क्स आया था फर्स्ट मॉक टेस्ट पे. तो मेरे को डिमोटिवेट लगा, जो ये 29 मार्क्स पे कटअप भी क्लियर नहीं होगा, लाइक 30-31 कटअप आ ही जाता है, तो कटअप भी नहीं क्लियर होगा. तो मेरे को एक उम्मीद था जो नेटवर्क है और जो कंपाइलर डिजाइन है उसमें से लाइक 15-16 मार्क्स आ ही जाता है, तो कभी कभी 20 मार्क्स भी आ जाता है, तो कंप्लीट करूंगा तो अच्छे से, तो 20 मार्क्स एक्स्ट्रा भी आ सकता है, 40-50 मार्क्स आ सकता है. तो मेरे को लगा जो मैंने पढ़ा रखा है वो उसमें मैं टाइम दूंगा तो वो भी उससे भी अच्छा होगा, जो न्यू सब्जेक्ट पढ़ने में जो भी होगा उससे भी अच्छा होगा, मैं जो पढ़ा रखा है तो वो मैं रिवाइज करेंगे. तो उसके लिए आफ्टर कंप्लीटिंग ऑल द सिलेबस आई स्टार्टेड टू गिविंग मॉक टेस्ट आफ्टर लाइक 2-3 weeks or 4 weeks आफ्टर लाइक फ्रॉम द जनवरी फर्स्ट डिसंबर मिड आई स्टार्टेड गिविंग फुल लेंथ मॉक टेस्ट विद कंप्लीटिंग मैक्सिमम द सिलेबस 90-95% सिलेबस कंप्लीटेड. सो लाइक एट फर्स्ट 40-45 मार्क्स आता था after completing all the syllabus, 40-45 marks. And after that, I like, one day I giving a mock test. And after that, from that day evening to the next day, whole day, I just checking the which question I gave a wrong answer. And is it silly mistake or is it calculation mistake? Or it is, I don't get the concept of that. I have a misconception of that. Then I note down it in a notebook. Or something, and after that, in first day, it was my work that which question I missed it, and after that day, I just go through this portion of that wrong answer I done. So after going to the through the my notebook and any other video that clearing my concepts, after that I improved a lot. It helped a lot. I think जितना भी टाइम तुम पढ़ने पे दे रहे हो ना उसका ज्यादा टाइम तुमको टेस्ट में देना होगा, ये अच्छा होगा टेस्ट में देने में. तो इट्स इम्प्रूव्ड अ लॉट. सो आफ्टर दैट व्हेन आई लाइक माय बेस्ट मॉक टेस्ट स्कोर वाज लाइक 64-65, इट वाज माय बेस्ट मॉक टेस्ट स्कोर. सो इट्स लाइक इंक्रीज फ्रॉम 30 to 64 मार्क्स वाज इंक्रीज बाय दिस मॉक टेस्ट. Great, great. So 65 was a very good score.
या यू सेड वेरी राइट दैट बहुत सारे लोग क्या करते हैं पहले स्टार्टिंग के दे गिव मॉक्स एंड दे डोंट गेट देयर डिजायर्ड स्कोर एंड देन दे गेट डीमोटिवेटेड एंड जस्ट लीव द प्रिपरेशन एंड फॉरगेट अबाउट द एग्जाम इटसेल्फ सो यू जस्ट डोंट गेट मोटिवेटेड एंड यू कंटिन्यूड योर प्रिपरेशन एंड हार्ड वर्क एंड यू ऑलमोस्ट डबल मोर देन डबल द स्कोर इन योर मॉक्स इटसेल्फ सो इट वॉज वेरी नाइस टू हियर अबाउट दैट एंड लाइक about the analysis part bahut sare toppers yahi kehte hain matlab almost 95% toppers say I have heard ki the time you spent on giving the mocks is should be less than the time you spend on analysis of that mock like aapko analysis mein zyada time dena padega ki what went wrong were there silly mistakes or concepts are weak right yeah. So that was also a very good advice for our viewers So, like, आप कोई बुक्स या फिर कोई यूट्यूब चैनल स्पेसिफिकली एडवाइस करना चाहोगे like, जो आपने फॉलो किया हो okay, मैं कोई बुक्स नहीं पढ़ा उतना बुक्स नहीं पढ़ा मैं लाइब्रेरी से लिया था कुछ बुक भी नहीं रेफर किया वो बहुत टाइम लगता है मेरा सिक्स मंथ टाइम था उसमें बुक पढ़ने का टाइम नहीं था तो मैंने जो मैक्सिमम ऑफ द सिलेबस आई कवर्ड फ्रॉम फिजिक्स वाला का जो क्रैश कोर्स का जो चैनल है जो 2023 का गेट का जो चैनल था ऑपरेटिंग सिस्टम ये जो दो सब्जेक्ट मैंने विश्वदीप गोठी सर से मैंने किया जो अनअकैडमी प्लेटफॉर्म पे है उसमें से मैंने वो दो सब्जेक्ट किया और कुछ लाइक मेरे को चैनल का नाम याद नहीं है एक चैनल था इतना अच्छे से नहीं है उसमें से समथिंग सम पोर्शन ऑफ द कंपाइलर डिजाइन मैं किया था ओके ओके ग्रेट ग्रेट ओके सो आपने जैसे जेई भी दिया था और आपने अब गेट भी दिया है तो इसके बीच में ज्यादा टाइम भी था मतलब 3 साल का ऑलमोस्ट टाइम था तो लाइक जेई प्रिपरेशन और गेट प्रिपरेशन में मतलब क्या डिफरेंस था आपके एक्सपीरियंस से एक्चुअली जेई प्रिपरेशन से गेट प्रिपरेशन थोड़ा बहुत इजी है ये तो है इजी तो है ही लेकिन जो लोग बोलते हैं जेई पे बहुत कंपटीशन होता है गेट पे उतना कंपटीशन नहीं है बट इस साल इफ आई कैलकुलेट द मैथमेटिक्स जेई में लाइक इफ यू वांट टू मेक लाइक 15,000 रैंक जो एक 15 to 10,000 rank is like 0.01%, like 0.001%, like this type of. And in gate में भी जो तुम एक अच्छा IIT पे जाना चाहते हो, तो it's like it's required और good NIT पे भी जाना चाहते हो, it's required like under 1,000 rank. ये भी like 0.01%. So success rate is like 0.01%. Same. लेकिन क्या होता है जो almost same. तो इसमें क्या होता है जो जेई का स्टूडेंट होता है ना जेई एडवांस देने के बाद और टॉप एनआईटी में कुछ अच्छा जो अच्छा ब्रेन वाला स्टूडेंट होता है वो चला जाता है वो गेट नहीं देता तो उससे कंपटीशन इजी हो जाता है जो दूसरे स्टेप का जो स्टूडेंट्स है जो लोग जेई क्रैक नहीं कर पाया उसमें पोटेंशियल था लेकिन उस टाइम नहीं कर पाया कुछ कुछ प्रॉब्लम में और प्रिपरेशन उतना अच्छा नहीं गया तो उसलिए उस टाइम नहीं जा पाए तो वो गेट प्रिपेयर करेगा तो वो अच्छा कर पाएगा और एक फैक्ट है गेट में जो मैक्सिमम द गेट सीएससी इन केस ऑफ गेट सीएससी देयर इज अ फैक्ट दैट मैक्सिमम ऑफ द गेट सीएससी स्टूडेंट आर लुकिंग फॉर जॉब देयर इज हैंडसम पैकेज इन सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग फील्ड सो दे डू नॉट गो टू द गेट राइट सो दे लाइक देयर इज ऑल्सो ए कॉम्पिटिशन डिक्रीज इन दिस फील्ड So maximum the students are going for placement. Some sort of students are going for GATE. So CSE is quite easy than JEE. Getting IIT or getting NIT CSE, it's easy that going in tech CSE in any IIT or any good NIT. Right, right. Very great insights and analysis. Okay, so आपको ये ऐसे specific और guidance या advice देना चाहोगे हमारे viewers को? वैसे तो we have covered almost all the topics. But कोई extra advice जो we haven't covered yet? Maximum of the students in India like who are doing CSE, the lots of students are doing CSE in India from government tier 1, tier 2, tier 3 college, private college. They are doing lot of students like 1 to 2 lakh students हो गए जो कर रहे हैं.
to maximum the I think like I have no accurate data, but I think like 1 to 1.5% students are aware of like basic computer science subjects. How the computer system is working, how the network is working, how the database is working. The maximum students don't know. They are like preparing DSA only, and that's also like some question that ke chale gaya, ho jayega. Some like some basic oops ka question par liya, some size OS ka question par liya, wo bol gaya interview mein. Aur some web development technique seekh liya, jo React.js framework aise kaam karta hai, ye Next.js aise kaam karta hai, wo seekh liya, wo company pe chale gaya. लेकिन जो मैं कंप्यूटर साइंस का स्टूडेंट हूँ, मेरे को जानना चाहिए, जो मेरे को आना चाहिए, जो कैसे कंप्यूटर काम करता है, कैसे नेटवर्क काम करता है, तो उसमें ही एक इनोवेशन हो सकता है, उसमें एक बिग थिंग हो सकता है. जो हो रहा है तो हो रहा है. ये एज ए स्टूडेंट, एज ए इंजीनियर स्टूडेंट, यू हैव टू इनोवेशन, लाइक इनोवेशन थिंकिंग. सो इफ यू नो द बेसिक थिंग, देन यू कैन डू इनोवेशन और ए ग्रेट थिंग. सो आई रिक्वेस्ट ऑल द स्टूडेंट, like if you are doing a good in a DSA, a good in web development, a good in app development, cyber security, any field, that's good. That's always welcome. But you should do something like basic computer science subjects. You should learn that. You should know the things, how it works. And uske sath gateway preparation ho jaye to koi problem nahi. Third year mein preparation karo. Kuch rank ano. Tumko M.Tech nahi karna hai to nahi karo. लेकिन गेट का प्रिपरेशन होगा तो तुमको वो हो जाएगा, वो जो सब्जेक्ट तुम पढ़ लिया तो उसमें कॉन्सेप्ट आ जाएगा तुम्हारा. तो ये मैं रिकमेंड करना चाहता हूँ, गेट का जो बेसिक सब्जेक्ट है वो पढ़ लो. राइट थोड़ा कोर सब्जेक्ट जो है कंप्यूटर साइंस के वो भी पढ़ लो, अपार्ट फ्रॉम डीएसए एंड डेवलपमेंट. राइट, डीएसए डेवलपमेंट वो अच्छा है, वो करना ही भी चाहिए, जॉब पाने के लिए करना भी चाहिए. वो नहीं बोल रहा हूँ तो वो नहीं करो, वो एब्सोल्युटली वो करो, लेकिन उसके साथ भी ये इग्नोर मत करो, ये भी करना चाहिए. Right. उनके साथ, apart from that, you should also go for core computer science. As a computer science engineer, you are not a student, you are an engineer. You are going to be an engineer. So you have to do. Right, great advice. So I must say that our audience will also find this whole interview like very insightful and motivating. So thanks a lot, Kushal. You are, and very, very congratulations for achieving All India Rank 280. And I would like to say to our viewers that don't forget to like and share the video and subscribe to our YouTube channel for more such interesting videos. We will be back soon. So thanks a lot again, Kushal. Thank you. Good to meet you.